हमारे चैनल ज्ञान विशेष को सब्सक्राइब करो और सबसे पहले वीडियो देखने के लिए बेल आइकन दबाइए। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त हाजिर हूँ फिर एक महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। दोस्तों, ये जो आप सुंदर फूलों वाला पौधा देख रहे हैं ये अक्करकरा है। ये एक छोटा क्षुप होता है और फैलता है। ये वर्षा ऋतु के आरंभ में ही उत्पन्न हो जाता है। ये भारत के कई प्रांतों में उत्पन्न होता है। इसका संस्कृत नाम आकल्लक और आकार करप है। हिंदी में अक्करकरा कहते हैं और उर्दू में अक्करकराहा कहा जाता है। इसका गुजराती नाम अक्कलकरो है और नेपाली में अक्कराकरा कहा जाता है। ज़्यादातर भाषाओं में अक्कलकरा ही कहते हैं। इसका अंग्रेजी नाम स्पेनिश पेलिटोरी और वैज्ञानिक नाम एनासाइक्लस पायरेथ्रम है। दोस्तों, आप इस पौधे को किस नाम से जानते हैं ये जरूर बताएं। अक्करकरा की 3 प्रजातियां पाई जाती है जिनका प्रयोग चिकित्सा में किया जाता है। आयुर्वेद के अनुसार इसके गुणों की हम बात करें तो ये स्वाद में कटु और बल बढ़ाने वाला होता है। ये दर्द निवारक और कामोद्दीपक होता है। ये नाड़ी को बल देता है, कमजोर नाड़ी को मजबूत बनाता है और हृदय के लिए उत्तेजक होता है। आयुर्वेद ने इस औषधि को वीर्यवर्धक और कामोत्तेजक माना है। इसका प्रयोग करने से स्तंभन शक्ति बढ़ जाती है। अगर आपकी प्रकृति शीतल है और कफ प्रधान है तो इसका विशेष लाभ आपको जरूर मिलेगा। तो दोस्तों, आइए जानते हैं कि इसका प्रयोग हम किस प्रकार से कर सकते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि दांतों के दर्द से परेशान लोगों को इसका प्रयोग किस प्रकार से करना चाहिए। सबसे पहले अक्करकरा के मूल और पुष्प दोनों को लेकर चूर्ण बनाएं और इसका 10वां भाग देसी कपूर मिलाएं। इसमें थोड़ा सा सेंधा नमक मिलाकर रोजाना सुबह मंजन करने से दांतों की सभी प्रकार की पीड़ा नष्ट होती है और दांत मजबूत बनते हैं। इसका रोजाना मंजन करने से मुंह की दुर्गंध मिट जाती है और मसूड़े तथा दांत काफ़ी मजबूत बनते हैं। अगर दांतों में पीड़ा हो रही हो, दर्द हो रहा हो तो अक्करकरा के इस पीले पीले पुष्प को लेकर चबाएं। इससे शीघ्र ही दांतों का दर्द दूर हो जाता है। दोस्तों, ये पेट के रोगों में सबसे फायदेमंद होता है। इसके लिए इसके मूल के चूर्ण के साथ छोटी पीपल का चूर्ण समान मात्रा में लें और साथ में भुनी हुई सौंफ को मिलाएं। अब इस चूर्ण को भोजन के बाद आधा चम्मच की मात्रा में सुबह शाम रोजाना सेवन करें। इससे पेट के सभी रोग दूर होते हैं। इसके अलावा इसके मूल के चूर्ण के साथ सौंठ का चूर्ण मिलाएं और 1 ग्राम की मात्रा में सुबह शाम सेवन करें। इससे मंदाग्नि दूर होती है और अफारा मिटता है। दोस्तों, अक्करकरा के कपड़चान चूर्ण बनाकर सूंघने से श्वास में बहुत फायदा होता है। इसके अलावा अगर आप खांसी से परेशान हैं तो इसके 2 ग्राम चूर्ण को सौंठ के साथ मिलाकर काढ़ा बनाकर 10 से 20 मिली की मात्रा में सुबह शाम रोजाना सेवन करें। इससे पुरानी खांसी भी मिट जाती है और कफ जनित विकार दूर होते हैं। जिन महिलाओं को मासिक धर्म में गड़बड़ी होती हो, ठीक से न हो रहा हो और मासिक धर्म के दौरान दर्द हो रहा हो तो ऐसे में अक्करकरा के मूल का काढ़ा बनाएं और उसमें चुटकी भर हींग मिलाएं। अब इस काढ़े का 10 मिली की मात्रा में सुबह शाम रोजाना सेवन करें। इसके कुछ दिनों के प्रयोग से ही मासिक धर्म ठीक हो जाता है और दर्द भी दूर हो जाता है। दोस्तों, आयुर्वेद में इस औषधि को परम वाचिकर मानी गई है। इसके लिए अक्करकरा के मूल के साथ अश्वगंधा और सफ़ेद मूसली समान मात्रा में मिलाकर चूर्ण बनाएं। अब इस चूर्ण में से 1 चम्मच सुबह शाम दूध के साथ रोजाना सेवन करें। इस प्रयोग से वीर्य बढ़ता है, वीर्य की क्वालिटी बढ़ती है और स्तंभन शक्ति काफ़ी बढ़ जाती है। जिन लोगों की काम शक्ति मंद हो गई हो इनको इसका प्रयोग रोजाना करना चाहिए। इससे काम शक्ति तेजी से बढ़ती है। जिन लोगों को लकवा मार गया है इन लोगों को अक्करकरा बहुत फायदेमंद है। इसके लिए अक्करकरा के मूल को बारीक पीसकर महुए के तेल के साथ मिलाकर जिन स्थान पर लकवा मार गया है उस पर रोजाना मालिश करें। महुआ का तेल न मिलने पर आप तिल के तेल का प्रयोग कर सकते हैं। इसके साथ ही अक्करकरा के मूल का चूर्ण लगभग 500 मिलीग्राम की मात्रा में या 1 ग्राम की मात्रा में शहद के साथ मिलाकर सुबह शाम चटाएं। इससे पक्षाघात जल्दी ही ठीक हो जाता है। अक्करकरा के मूल का सूक्ष्म पाउडर गांव पर लगाने से गांव जल्दी ही भर जाता है और संक्रमण नहीं होता।
इसके अलावा इसके पंचांग का क्वाथ बनाकर प्रभावित स्थान पर रोजाना धोने से खुजली मिटती है। दोस्तों, ब्राह्मी के साथ इसके जड़ के चूर्ण को समान मात्रा में लेकर चूर्ण बनाए और इसको रोजाना आधा चम्मच की मात्रा में शहद के साथ मिलाकर सुबह शाम सेवन कराए। इस प्रयोग से मंद बुद्धि मिटती है और बुद्धि तीव्र बन जाती है। तो दोस्तों, ये थी आज की महत्वपूर्ण जानकारी। वीडियो पसंद आने पर लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में फिर एक नई जानकारी के साथ।